तो चलो गाइस, आप लोग को एक खतरनाक चीज़ दिखाता हूँ आप लोग को। अभी खोलते हैं मेरा डीपी किलर। बंद कर देगा अभी। बस खुल ही रहा है। खुलने के बाद आप लोग सीन चेक करना गाइस, खतरनाक देख रहे हो, तबाही लग रहा है ना, मैनमेड। चलो अब साउंड चेक कराता हूँ गाइस। साउंड कैसा लगा गाइस, कमेंट करके बताओ।